दोस्तों, कैनन का प्रिंटर है और इसमें एक बड़ा अजीब प्रॉब्लम है। पूरे यूट्यूब पर इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमने हर वीडियो को देखा, लेकिन एक भी वीडियो ऐसा नहीं मिला जो इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके। तो 2-4 दिन परेशान रहने के बाद फिर हमने सोचा क्यों ना उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एक नया सामान ले लें। चलिए आपको हम बताते हैं इसमें क्या अजीब प्रॉब्लम है, और ये वीडियो आपके बड़े काम की चीज़ है। चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का प्रिंटर हो, HP हो, कैनन हो, ब्रदर हो, किसी भी कंपनी का हो, इस तरह का प्रॉब्लम आपके प्रिंटर में भी आ सकता है। और अगर ये प्रॉब्लम आ जाए तो सॉल्व कैसे करें, आज के इस वीडियो में हम आपको ये बतलाएंगे। तो चलिए आपको हम इसका अजीब प्रॉब्लम बताते हैं। तो हम प्रिंटर को चालू करते हैं, ध्यान दीजिएगा। तो देख सकते हैं इसमें एक साउंड आने लगती है इस तरह की। फिर से हम चालू करते हैं और आप साउंड को सुनिएगा। तो इस तरह का प्रॉब्लम से ये पता चलता है इसके अंदर कुछ ना कुछ फंस रहा है। अब इस प्रॉब्लम का सॉल्व कैसे हुआ, चलिए हम आपको बतलाते हैं। फिर हमने मार्केट से अपनी इच्छा अनुसार इसके टोनर कार्ट्रिज को हमने ख़रीद कर लाए, और ये टोनर कार्ट्रिज हमने नया ख़रीदा है, देख सकते हैं। और ये कार्ट्रिज इन सभी मॉडलों में फिट हो जाएगा। 12A, 103, 303, 702 और 703, FX9, FX10, L19 और 104। ये कॉम्पिटेबल कार्ट्रिज है, इन सभी मॉडलों में लगता है। तो हम इस कार्ट्रिज को ख़रीद कर लाए हैं इस कैनन के प्रिंटर में लगाने के लिए। तो चलिए हम इस नए कार्ट्रिज को लगाते हैं और देखते हैं इसका प्रॉब्लम सॉल्व होता है या नहीं। तो इस कार्ट्रिज को खोलेंगे और इसकी कीमत भी हम आपको बताएंगे। सील पैक है पूरा। हम यहाँ से खोलते हैं एक साइड से। तो ये रहा नया कार्ट्रिज, कंपनी का सील है ये। और ये और देख सकते हैं आप, इनमें सभी मॉडल में लग जाएगा ये कार्ट्रिज। अब इसको हम एक साइड रखते हैं और प्रिंटर से हम पुराने कार्ट्रिज को निकालते हैं। तो देखिए अभी भी साउंड है इसमें। हम पुराने कार्ट्रिज को निकाल देते हैं और इसका नंबर है, इस कार्ट्रिज का नंबर FX9। तो इसे हटाते हैं और नए कार्ट्रिज को हम लगाते हैं। तो इसका सील निकालेंगे हम। अब इसे लगा देते हैं।
अब देखते हैं इसमें नया कार्ट्रिज लगाने के बाद इसमें साउंड आता है या नहीं। तो चलिए इसके ढक्कन को हम बंद करते हैं। तो देखिए इसमें साउंड जा चुका है। जो नए प्रिंटर में साउंड होता है उस तरह का साउंड आने लगा है। फिर से हम आपको इसका साउंड सुनाते हैं। चलिए आपको हम एक प्रिंट करके दिखलाते हैं। तो हमने इसमें एक पेपर लगा दिया है और इसके अंदर एक प्रिंट करने के लिए पेपर रख दिया है। चलिए आप प्रिंट करते हैं। तो देखिए इसका प्रिंट बिल्कुल परफेक्ट आया है, देख सकते हैं आप। तो दोस्तों अगर आपके भी प्रिंटर में चाहे किसी भी कंपनी का प्रिंटर हो और इस तरह के अंदर से साउंड आए तो आपको बस एक ही काम करना पड़ेगा। बस आपको इसका पुराना कार्ट्रिज निकाल के इसमें नया कार्ट्रिज लगाना पड़ेगा, तब जाके आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा। तो अगर आपको ये वीडियो ज़रा भी अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर से ज़रूर दबा दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।